हेलो फ्रेंड, मैं गणेश और आप देख रहे हो जी ई टेक्निक। फ्रेंड, आज की वीडियो में हम डायग्राम द्वारा समझने की कोशिश करेंगे कि मॉड्यूल कनेक्टर 8 पिन टाइमर कनेक्शन वायरिंग डायग्राम। फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। तो फ्रेंड, उम्मीद है कि आपको इस वीडियो द्वारा डायग्राम द्वारा समझ में आया होगा। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड, आपका दिन शुभ हो।